अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल हकीम अली में। दोस्तों, आज एक महत्वपूर्ण जानकारी के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। प्यारे दोस्तों, हमारे पास बहुत दिनों से कुछ हजरात ने हमें कमेंट कर कर बताया कि उनको बहुत पुरानी नज़ला, खांसी, ज़ुकाम है। और कुछ लोगों ने हमें बताया कि मौसमी जो बुखार होता है उससे भी कई लोग बहुत ज़्यादा परेशान हैं। तो मैं आप सबको एक ऐसा नुस्खा बताऊंगा जिसके इस्तेमाल से चाहे कितनी भी पुरानी खांसी हो, कितना भी पुराना नज़ला ज़ुकाम हो, ये एक ऐसा नुस्खा है जिसके इस्तेमाल से आपका बुखार, नज़ला, खांसी, ज़ुकाम सब इंशाल्लाह 7 दिन के दौरान ही ठीक हो जाएगा। ये जो नुस्खा है आपको पूरे 1 हफ्ते तक इस्तेमाल करना है और उसके बाद आपका सामने जो रिज़ल्ट्स होगा वो काबिल तारीफ़ होगा। क्योंकि हमारे पास कुछ लोगों ने हमें कमेंट कर कर बताया कि नज़ला, ज़ुकाम, खांसी और मौसमी बुखार, बदन में दर्द रहना, काफ़ी दिक्कतें इंसान के अंदर आ जाती है और वो डॉक्टरों से इस चीज़ की दवाइयाँ खाता है। लेकिन जब पुराना नज़ला या ज़ुकाम बहुत ज़्यादा पुराना हो जाता है तो अगर आप बहुत सारी दवाइयों का इस्तेमाल करेंगे, वो भी इंग्लिश दवाइयों का, जिसका इफ़ेक्ट आपके शरीर पर कुछ ज़्यादा पड़ता है, लेकिन जो आयुर्वेदिक जड़ी बूटियाँ होती है वो इसका इलाज बिल्कुल जड़ से करती है, जड़ से इसका ख़ात्मा करती है। और अगर आप कोई इंग्लिश दवाइयों का इस्तेमाल कर लेते हैं तो इससे आपका जो कुछ टाइम के लिए आपको राहत मिल जाती है, लेकिन जड़ से इसका ख़ात्मा नहीं होता। तो आप 7 दिन इस चीज़ का इस्तेमाल करें, इंशाल्लाह आपको ज़रूर इसका फ़ायदा मिलेगा। तो चलते हैं नुस्खे की ओर। नुस्खा तैयार करने के लिए जो आपको सबसे पहले जो चीज़ लेनी है वो मैं आपको बता देता हूँ। प्यारे दोस्तों, इसमें सबसे पहले जो चीज़ इस्तेमाल की गई है वो है गुले बनफशा, जो आपको 3 ग्राम लेना है, जो आप टीवी स्क्रीन पर भी इसकी इमेज देख सकते हैं। और और दूसरी चीज़ जो इसमें इस्तेमाल की गई है वो गाँव जवान, जो आप टीवी स्क्रीन पर देख सकते हैं। ये आपको 3 ग्राम ले लेनी है। प्यारे दोस्तों, तीसरी चीज़ जो इसमें इस्तेमाल की गई है वो है सौंफ, 3 ग्राम, जो आप टीवी स्क्रीन पर देख सकते हैं। सौंफ से सभी लोग वाकिफ़ होंगे। ये तमाम जड़ी बूटियाँ आपको पंसार की दुकान से मिल जाएंगी। और तीसरी चीज़ जो इसमें इस्तेमाल की गई है वो है तुख्मे ख़त्मी, जो आपको 3 ग्राम ले लेनी है। ये भी आप टीवी स्क्रीन पर इमेज देख सकते हैं। और चौथी चीज़ जो इसमें इस्तेमाल की गई है वो है उन्नाब, 5 ग्राम, जो आप टीवी स्क्रीन पर देख सकते हैं। वैसे मैंने आपकी आसानी के लिए नाम भी लिख दिए हैं, आप नाम नोट कर कर पंसार की दुकान से इन्हें बआसानी खरीद सकते हैं। उसके बाद मुलहटी, जो आपको 3 ग्राम ले लेनी है, जिसकी इमेज आप टीवी स्क्रीन पर देख सकते हैं। मुनक्का बिना दाने वाला, जो आपको 7 पीस लेने हैं। और उसके बाद जो आपको लेना है वो है सपिस्तान, 9 पीस, जो आप टीवी स्क्रीन पर देख सकते हैं। वैसे मैंने आपकी आसानी के लिए नाम लिख दिए हैं, आप वहाँ से नोट कर लें। और उसके बाद हंसराज, जो आपको 3 ग्राम ले लेना है। प्यारे दोस्तों, ये तमाम जड़ी बूटियाँ आपको पंसार की दुकान से आसानी मिल जाएंगी। अब कुछ लोग मेरे पास बार बार यही कमेंट करते हैं कि ये जड़ी बूटियाँ कहाँ मिलेगी। तो मैं उनको बता दूं कि जो पंसार की दुकान होती है जहाँ पर जड़ी बूटियाँ मिलती हैं, वहाँ पर ये तमाम जड़ी बूटियाँ आपको आसानी मिल जाएंगी। उसके बाद नुस्खा तैयार करने के लिए आपको करना क्या है, ये जो मैंने आपको नुस्खा बताया है ये सिर्फ 1 दिन का नुस्खा है। आपको 7 दिन इसी मिकदार में आपको ये नुस्खा ख़रीदना है। ये जो पुड़िया आपको बताई है सिर्फ 1 दिन की मिकदार की है। आप 7 दिन की मिकदार के हिसाब से इसे ख़रीद लें। नुस्खा तैयार करने के लिए आपको रात को साफ़ पानी लेकर उसमें ये तमाम जड़ी बूटियाँ डाल देनी हैं और सुबह उठकर नाहर मुंह आपको इसे अच्छी तरीके से मसल कर, हाथ की सहायता से इसे अच्छी तरीके से मसल कर, इसमें आपको 2 तोला शरबत बनफशा
जो आपको 2 तोला इसमें डालकर नाहर मुँह इसको पी लेना है। प्यारे दोस्तों, ये जो चीज़ है आपको पूरे 7 दिन तक इसी तरीके से पीनी है। इंशाल्लाह 7 दिन के दौरान ही आपका चाहे कितना भी पुराना नज़ला, ज़ुकाम, खांसी या मौसमी बुखार से आप परेशान हैं, आपने बहुत सारी दवाइयों का इस्तेमाल किया लेकिन आपको कोई फ़ायदा नहीं हुआ, इंशाल्लाह इस नुस्खे के इस्तेमाल से आपकी तमाम दिक्कतें, नज़ला, खांसी, ज़ुकाम या मौसमी बुखार या बदन में दर्द रहना, वो तमाम दिक्कतें इंशाल्लाह दूर हो जाएंगी। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ कि आपको पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों, मिलते हैं अगली नई वीडियो, अगले नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए खुदा हाफिज़।